चलो दोस्तों, आज डेस्कटॉप की असेंबली सीखेंगे। सबसे पहले हम कैबिनेट लेंगे, फिर हम प्रोसेसर लगा हुआ मदरबोर्ड लेंगे, फिर उसके ऊपर रैम लगाएंगे। रेडी मदरबोर्ड कैबिनेट में बिठाएं, स्क्रू लगाकर फिक्स करें। अब SMPS बिठाएंगे, स्क्रू से फिक्स करें। SMPS की मेन 24 पिन केबल मदरबोर्ड को अपने जगह पर लगाएं। दूसरा 4 पिन केबल मदरबोर्ड पर बिठाएं। अब हार्ड डिस्क लेंगे और उसको कैबिनेट के स्लॉट में बिठाएंगे। अब हार्ड डिस्क को डाटा केबल लेके मदरबोर्ड से कनेक्ट करेंगे। और हाँ, हार्ड डिस्क को पावर कनेक्शन देना मत भूलिए। हमारे सारे कनेक्शन हो गए हैं। अब कैबिनेट का कवर लगाएंगे। चलो डेस्कटॉप स्टार्ट करके देखते हैं। और ये देखो, हमारा डेस्कटॉप स्टार्ट हो गया।